दोस्त जानते हैं राज गए हैं दीदी के घर पे और मेरा बेटा और हम दोनों लोग हैं। मेरे बेटे का खांसी बहुत ज़्यादा आ रहा है। एक दीदी ने फ़ोन किया था, बोली थी कि दीदी आप शहद मतलब खिलाइए, बाबू का खांसी ठीक हो जाएगा। तो देखिए हम शहद मंगाए हैं, वहाँ पर देखिए रखे हैं दोस्तों। तो अगर जो दीदी मेरा वीडियो देख रही हैं तो हमारे पास आप फ़ोन करिएगा, हमको बताइएगा कि यही वाला शहद चाहिए कि दूसरा वाला शहद चाहिए, क्योंकि जानते हैं बेटे को इतना ज़्यादा खांसी आ रहा है कि क्या है, मतलब बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है। सर्दी तो ठीक हो जाएगा, मालिश वालिश करेंगे, पर खांसी कैसे ठीक होगा, कमेंट करके आप लोग बताइएगा हमको।